हेलो गाइस, ये मेरा थर्ड ब्लॉग है। हम तो छोटे लोग हैं, हम तो सिर्फ वीडियो ही बना सकते हैं। आज इसमें कुछ ज़्यादा ही ट्रेडिंग ब्रिडिंग करने वाले हैं। एक मेरा दोस्त आ रहा है, अभी आया नहीं है, आएगा दिखाते हैं आप लोगों को। गाइस, बुलेट का साइलेंसर निकाल के लगाना है ट्रैक्टर में, और ट्रैक्टर का साइलेंसर बुलेट में। देखिए मेरा दोस्त भी आ गया, ये है नोज और ट्यू। गजब बेइज्जती है। इसका साइलेंसर निकालना है गाइस, ऐसे दिस, और इसमें फिट करना है गाइस। गाइस देखिए खुल चुका है। बस स्वागत भाई लोगों, हो गया है, हो चुका है गाइस। गाइस लास्ट नेट था, खुल गया साइलेंसर। यस, अब इसको इसके जगह पे फिट करते हैं बॉस। देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। रिजल्ट वही आएगा सर जो फटाफट से हटा करेगा। ये नहीं बैठ पा रहा है, इसको बैठाना होगा गाइस। गाइस देखिए, इसको इस जगह पे एक्सचेंज कर दिया है, ये है टाइट, गिरेगा नहीं। और स्टार्ट करते हैं, ओके है, इसको कसते हैं गाइस। देखिए फिट हो गया, ये हिलेगा नहीं, इसको बांध के ऐसे ही छोड़ दिए हैं। कसने का तो यहाँ पे कोई जुगाड़ था नहीं इसका, जो यहाँ पे नट रहता है, इसको ऐसे ही छोड़ दिए, गिरेगा भी नहीं। और इसको निकालते हैं बाहर और इसको टेस्ट ड्राइव लेते हैं। देखिए अब बुलेट वाला साइलेंसर लगा रहे हैं इसमें, ट्रैक्टर में। नहीं लग रहा है काबे? नहीं, तुमसे ना हो पाएगा। तो गाइस इसका छेद छोटा है, देख सकते हैं आप लोग। तू इसको पकड़े राइटिंग ना। या चले एक काम कर, 200 रुपए दे और 50 रुपए काट ओवर एक्टिंग के वजह। तो इसको पकड़ने के लिए छोड़ दिए हैं, और यहाँ से चढ़ते हैं हम लोग ऊपर। हाँ, ये लगाते हैं चाबी, वो पकड़ा हुआ है वहां पे। हेलो नोस, इसको स्टार्ट करते हैं भाई लोगों। लोड से हटाते हैं, वो देखिए वहां पे पकड़ा हुआ है बंदा, इसका नाम अनुज। स्टार्ट करते हैं ट्रैक्टर को। वाओ, वाटर साउंड गाइस। गरम हो गया है, देखिए गाइस इसका धुआं निकल रहा है। बंद करते भाई, कुछ ज्यादा ही हो गया। तो गाइस स्टार्ट करते हैं, इसको निकालते हैं बाहर, फिर इसको घुमाते हैं। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। लेकर आ गए हैं बाहर भाई लोग इसको, अब इसको स्टार्ट करते हैं। खास साउंड नहीं है वैसा।
भाई मजा आया। और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।